अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो। जी डॉक्टर साहब प्रणाम सर। प्रणाम। हेलो प्रणाम प्रणाम। जी हम नवादा से बोल रहे हैं पाठक जी के। हाँ जी भैया नमस्ते। नमस्ते सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बाबूजी का तो खांसी जैसे रामबाण दवाई दे दिए, इलादी और बयोसादी सर। ठीक है। जरा सा उनको वो प्रॉब्लम पेट थोड़ा अफड़ा हो जाता है, उसके लिए कोई मेडिसिन आयुर्वेदिक बता देते हैं ना। लहसुन आदि बटी। लहसुन आदि बटी। हाँ लहसुन अच्छा। आदि बटी, लहसुन आदि बटी है। तो उसको कैसे खाना है सर? 2 गोली सुबह शाम? हाँ सुबह शाम गुनगुने पानी से। भोजन के पहले की बाद? नहीं बाद में 2 गोली सुबह 2 गोली शाम? हाँ सुबह को 2 गोली दिन में। अभी शुरुआत में अगर तकलीफ ज्यादा है तो दिन में 4 बार कर दो। ओ, हाँ बाद में एक गोली? ना 2 गोली। छोटी तो गोली होती है। अच्छा अच्छा। हाँ मैंने लगता है गैस ज्यादा बन रहा है, अफरा टाइप का लगता है थोड़ा सा। हाँ तो कोई बात नहीं, दोनों में बहुत अच्छा काम करता है, मतलब हर तरह में काम करता है ये। लहसुन आदि बटी तो पेट के लिए रामबाण है। जी जी ठीक है, तो भैया ला के दे देते हैं। हम हाँ, सोचे जरा डॉक्टर साहब से बात कर लेते हैं, वही दे देते हैं। अरे भैया कौन से किस बात का डॉक्टर, मैं कहाँ डॉक्टर हूँ। मैं डॉक्टर तो है हैं, तो उनको उठा हम इतना अंग्रेजी दवाई दिए साला वो अपनी खांसी नहीं है बंद होता था। शादी इलादी दिए, कफ उनका बहुत पूरा दमा है, तो 100% कैसे ठीक होगा। हाँ लेकिन कैसे आवाज निकालते रहते थे, बहुत बलगम आता था, वो सब 90% कम गया तो बहुत हम मानते इतना ठंडी में। उम्र कितनी है? उम्र वही लगभग हमको लगता है 72-73 हो गया होगा। तो बहुत चेक किया है। नहीं अच्छी, बहुत अच्छी दवाई है। व्यवसादी इलादी और एक और इनको जो दिए थे वो एरंड वाला तेल, इनको भी लाभ कर गया। जो पैर घिसते रहता था बंद हो गया। क्या होता रहता था? पैर में कटैनी रहता था ना, पैर में स्ट्रेस रहता, घिसते रहता था। हाँ तो उसमें बताए थे एरंड का तेल लगाइए, तो लगा रहे हैं सुसुम करके, तो वो भी लाभ हो गया। तो सोचे कि अफरा वाला अंग्रेजी दवाई क्या दें, उन्हें पूछ लेते हैं डॉक्टर साहब से। ना अफरा में बहुत अच्छा है लहसुन आदि बटी, जी मतलब इतना बढ़िया है। और अगर घर में बना सकते हैं तो घर में बनाए, तो उसमें है सौंफ और जीरा, सौंठ, काली मिर्च, काला नमक और बड़ी इलायची। नहीं बजरिए में ले लेंगे, इतना कौन है कुटता पिसता है। अच्छा बैद्यनाथ का ले लेंगे सर कि डाबर का? दोनों में से किसी का ले लीजिए। अच्छा।